हाय गाइस मेरा नाम है शाद मलिक, आप देख रहे हो मेरा चैनल मलिक जोन। तो गाइस मैं आज जा रहा हूँ अपनी बाइक की थर्ड सर्विस कराने। तो गाइस आज थर्ड सर्विस कराने जा रहा हूँ बाजवा TVS। तो क्या सर्विस कॉस्ट आएगी वो बताऊंगा, जो रियर डिस्क की नॉइस प्रॉब्लम है, जो साउंड आता है उसका सोल्यूशन बताऊंगा, और माइलेज टेस्टिंग कराएंगे मशीन पे, ऑटोमेटिक मशीन पे माइलेज टेस्टिंग कराएंगे, कितना माइलेज निकल के आता है वो बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना बिल्कुल भी, क्योंकि इसकी थर्ड सर्विस होगी। लोगों ने काफ़ी कहा था कि थर्ड सर्विस की वीडियो बनाना। फर्स्ट सर्विस का मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, अगर आपको देखना तो लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जाके देख लेना। तो गाइस वीडियो करते हैं शुरू, अब बताते हैं क्या क्या इसमें होता है। एक बार बाइक की कंडीशन देख लो कि काफ़ी गंदी हो रही है, बहुत ज़्यादा बाइक गंदी हो रही है, जगह जगह मट्टी जमी पड़ी है बाइक पे। तो गाइस कुछ इस तरह की कंडीशन है मेरी बाइक की अभी फ़िलहाल। अब देखते हैं कि क्या रिस्पांस मिलता है, कितनी अच्छी सर्विस करते हैं, कैसी वॉशिंग करते हैं और क्या क्या कॉस्ट आती है। तो बाइक रैंप पे चढ़ चुकी है। ये जो बाइक में काम कर रहे हैं इनका नाम है सुनील। तो सबसे पहले डिस्क ब्रेक की मैंने प्रॉब्लम बताई थी, ब्रेक नॉइस जो आती है रियर डिस्क ब्रेक में से बहुत ज़्यादा साउंड आता है, वो मैंने प्रॉब्लम बताई थी। तो पहले ये डिस्क ब्रेक खोल रहे हैं, तो बताता हूँ सोल्यूशन में क्या करते हैं, कैसे डिस्क ब्रेक की आवाज़ जाएगी और क्या क्या मेरी बाइक में होगा, सब बताता हूँ। उससे पहले मैं थैंक यू बोलना चाहूँगा, जो वर्कशॉप के मैनेजर थे उन्होंने मेरे को परमिशन दी यहाँ शूट करने की। तो थैंक यू सर, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो थैंक यू। सुनील भाई मेरी गाड़ी में काम कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं थैंक यू बोलना चाहूँगा। बाकी जो स्टाफ था सबने काफ़ी अच्छा ध्यान दिया, उनको सबको थैंक यू बोलना चाहूँगा। और गाइस एक बात और बोलना चाहूँगा, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, जो मेरे को नेचुरल लगा, जो असली वो बता रहा हूँ। तो गाइस थोड़ी आवाज़ थोड़ी ऐसी आएगी क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरे को खांसी हुई पड़ी है, नज़ला है। तो सबसे पहले रियर डिस्क खोल रहे हैं ताकि जो मैंने साउंड की प्रॉब्लम लिखवाई थी उसके लिए। तो चलो देखते हैं क्या सलूशन है उसका, करते हैं वीडियो कंटिन्यू। और ये मेरा दूसरा ब्रेक चेक कर रहे हैं, फ्रंट का जो डिस्क ब्रेक है वो भी मेरे को इन लोगों ने ख़राब बताया है, तो उसे भी मैं चेंज कराऊंगा, ये भी नया डलेगा। तो देखते हैं उसकी भी क्या कॉस्ट आती है, सब बताऊंगा इस वीडियो में। तो फ्रंट ब्रेक भी मेरा खुल रहा है। तो मेरा रियर डिस्क तो खुल चुका है। यहाँ मेरे को सुनील भाई बता रहे हैं कि आपकी प्लेट कट चुकी है। गाइस ये मेरी गलती से हुआ है, क्योंकि मैंने ब्रेक को पैर रख के बाइक चलाई, मेरा जो ब्रेक शू था वो घिस चुका था, उसके बाद उसने प्लेट काटना शुरू कर दिया। तो आप भी इस बात का ध्यान रखना कि आपकी प्लेट ना कटे। तो सुनील भाई अब ये देखो मेरा फ्रंट का भी ब्रेक खुल चुका है, और मैं आपको इसकी पैड्स की कंडीशन दिखा देता हूँ। तो इसकी भी कंडीशन दिखा देता हूँ। इधर रियर डिस्क को उन्होंने पूरी तरह से खोल दिया है, एक बार ये देख लो आप। ये मेरे पैड हैं, ये 80% तक ख़त्म हो चुके हैं, घिस चुके हैं। तो मैं इसे नया डलवाऊँ क्योंकि मैं रिस्क नहीं लेना चाहता। रियर डिस्क प्लेट मेरी घिस चुकी है ऑलरेडी, मैं नहीं चाहता मेरी फ्रंट प्लेट भी घिसे, इसलिए मैं इसको नया डलवाऊंगा। तो गाइस ये ब्रेक पैड जो है पिछले उनको साफ़ कर रहे हैं, इनको साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। एक माल से आपने साफ़ करा लें ताकि आपकी ब्रेक नॉइस ना आए। देखो इस तरीके से साफ़ होता है। ये ब्रेक पैड मेरे साफ़ कर रहे हैं सुनील भाई, ताकि ब्रेक नॉइस जो है वो चली जाए। तो गाइस आपकी प्रॉब्लम अगर आती है ब्रेक नॉइस की, तो आप भी किसी भी मैकेनिक से इस तरीके से डिस्क ब्रेक खुलवा के उनके पैड को साफ़ करा सकते हैं। तो मेरे को सुनील भाई ने बोला है कि आपकी प्लेट कट चुकी है, इसलिए नॉइस ज़्यादा आ रही है, और मैं साफ़ करके लगा तो दूंगा, लेकिन आपकी ये प्रॉब्लम दूर नहीं होगी। तो गाइस इसलिए ही शूट कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को आसानी हो करवाने में। तो गाइस किसी की ब्रेक में अगर आवाज़ आती है तो इस तरीके से आप उन्हें साफ़ करा लेना, रेग माल से साफ़ करा लेना। तो सुनील भाई ने बताया कि आपकी प्लेट कट चुकी है, इसलिए आपकी प्रॉब्लम दोबारा लौट जाएगी। तो गाइस अगर दोबारा प्रॉब्लम आती है मेरे को, तो नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा मैं आपको कि मेरे को क्या प्रॉब्लम आई है, ब्रेक नॉइस की प्रॉब्लम आई है नहीं आई है। तो यहाँ इन्होंने साफ़ कर दिए हैं। ये मेरा दोबारा से उन पैड्स को लगा रहे हैं, रियर डिस्क पैड डिस्क जो है उसको अपनी जगह सेट कर रहे हैं। यहाँ से इन्होंने ओपन किया, वहीं से दोबारा से कस रहे हैं।
तो काफ़ी तसल्ली से काम कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। तो नॉर्मली आपने देखा होगा TVS की जो सर्विस होती है वो इतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन बाजवा TVS पड़पड़गंज इंडस्ट्रियल एरिया में है। इसका एड्रेस मैं प्रोवाइड करा दूंगा आपको, नंबर भी इनका प्रोवाइड करा दूंगा। तो गाइस इनका रिस्पांस काफ़ी अच्छा है, बहुत तसल्ली से सर्विस कर रहे हैं, बहुत अच्छे से ध्यान से सर्विस करी है इन्होंने। बहुत टाइम लगाया उन्होंने मेरी बाइक में अच्छे से। तो अब यहाँ देखो चेक कर रहे हैं कसने के बाद। यहाँ इन्होंने चेक किया, मैं खड़ा हुआ था, इन्होंने बिल्कुल भी नॉइस नहीं आ रही। अभी फ़िलहाल नॉइस नहीं आ रही, लेकिन इन्होंने कहा है कि क्योंकि आपकी प्लेट कट चुकी है तो नॉइस दोबारा आने लगेगी। तो गाइस प्लेट कटने से ब्रेकिंग में कोई दिक्कत नहीं, ब्रेकिंग प्रॉपर लग रही है, लेकिन नॉइस की प्रॉब्लम वो कह रहे हैं आपकी दूर नहीं होगी, आपको प्लेट चेंज करानी पड़ेगी। तो गाइस पैसों की वजह से मैंने इसको चेंज नहीं कराया, क्योंकि इसकी कॉस्ट 1300 रुपये आ रही थी। तो मैं इसे अगली बार चेंज करा लूँगा गाइस। तो गाइस आपकी अगर बाइक में प्रॉब्लम तो ऐसी कराएं। अब यहाँ कर रहे हैं ये चैन को ऑयल कर रहे हैं, सही से चैन को ल्यूब कर रहे हैं, बहुत अच्छी तरीके से ल्यूब कर रहे हैं ताकि अंदर तक चैन चला जाए, ऑयल चला जाए। उसके बाद स्प्रे भी करूँगा मैं, चैन स्प्रे भी करेंगे। अब गाइस यहाँ पे चैन टाइट हो रही है। कुछ लोग कहते हैं कि चैन में प्रॉब्लम आती है, चैन सेट ख़त्म हो जाता है 5-6 हज़ार किलोमीटर चलने के बाद। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरी बाइक 6000 किलोमीटर चल चुकी है, चैन सेट अभी तक ऐसे का ऐसे ही है। चैन मैंने जो टाइट कराई है हमेशा सर्विस पे ही टाइट कराई है, ना ही चैन लूज होती है, ना ही चैन सेट जल्दी से ख़त्म होता है। तो गाइस ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है इस बाइक में, काफ़ी अच्छी बाइक है। तो यहाँ भी इन्होंने चैन को टाइट कर दिया है बढ़िया करके, पूरा मेरा पीछे का सेटअप जो सेट था सब कर दिया। अभी मेरा फ्रंट ब्रेक शू और चेंज करेंगे सुनील भाई। तो नए ब्रेक शू आ चुके हैं, उनको निकाल लिया गया। ये नए ब्रेक शू लगा रहे हैं सुनील भाई। ये मेरे को पैड पड़े, इसका क्या बिल आया, क्या कॉस्ट आया, वीडियो के लास्ट में बताता हूँ मैं आपको, बिल भी दिखाता हूँ आपको कि मेरा टोटल बिल क्या क्या हुआ है। तो गाइस मेरे को एक तो ये मेरे को पैड चेंज कराने पड़े, क्योंकि मेरे पैड ख़त्म हो चुके थे, 6000 किलोमीटर में बाइक चला चुका हूँ। तो ये बिल्कुल न्यू पैड लग रहे हैं बाइक में इस टाइम। तो ये इन्होंने मेरा फ्रंट ब्रेक भी कस दिया है। तो गाइस अब इसके बाद इसका ऑयल फिल्टर वगैरह, एयर फिल्टर वगैरह ये भी चेंज होगा, तो वो भी दिखाता हूँ मैं आपको। अब यहाँ पहले ऑयल निकालेंगे, इंजन ऑयल जो है। तो गाइस इंजन ऑयल जो इसमें डलता है वो 1200 ml डलता है सिंथेटिक। दोनों सर्विस मैंने सिंथेटिक डलवाया है। मैंने फर्स्ट सर्विस का भी मैंने वीडियो बना रखा है, उसमें क्या कॉस्ट आई थी उसका भी लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हो। तो गाइस ऑयल निकल चुका है, फिल्टर उन्होंने खोल दिया है मेरा। ये ऑयल कीप निकाल लें। तो गाइस फिल्टर दिखा देता हूँ मैं आपको, देखो ये खुला हुआ रखा हुआ है इनके हाथ के पास। ये गाइस ये देखिए, ये है ऑयल फिल्टर जो हर सर्विस में चेंज होना ज़रूरी है। इसकी जो कॉस्ट आती है वो 40 रुपये करीब की आती है। अब यहाँ से थोड़ा सा डस्ट वगैरह साफ़ करेंगे, यहाँ पैनल वगैरह खोल के इसका। उसके बाद एयर फिल्टर साफ़ करेंगे। तो गाइस एयर फिल्टर कैसा है उसकी भी कंडीशन दिखा देता हूँ। तो ऑयल फिल्टर हर सर्विस में चेंज होगा, एयर फिल्टर को सफ़ा करना पड़ेगा, और उसको चेंज करने की नौबत आएगी तो चेंज भी करना पड़ेगा। उसकी कंडीशन अगर ख़राब हुई तो आपको एयर फिल्टर भी चेंज कराना पड़ेगा। तो गाइस ये ऑयल फिल्टर है जो बिल्कुल नया है, ये 41 रुपीज़ का पड़ता है, 41 रुपीज़ 40 टैक्स वैक्स लगा के 41 रुपीज़ का पड़ता है। तो ऑयल फिल्टर इन्होंने मेरा चेंज कर दिया है, ऑयल निकल चुका है। उसके बाद मेरा एयर फिल्टर दिखाएंगे, एयर फिल्टर चेंज करेंगे। अब यहाँ देखो ये है गाइस एयर फिल्टर, जिसको ये सुनील भाई ओपन कर रहे हैं। कुछ लोग पूछते हैं कि एयर फिल्टर कहाँ होता है, तो गाइस ये आपकी सीट के नीचे होता है, जस्ट जो पैसेंजर वो होता है, ये आपकी बिल्कुल सीट के नीचे मिलेगा। तो गाइस ये देखो मेरे फिल्टर की कंडीशन काफ़ी ख़राब हो चुकी है, तो ये मेरे को चेंज कराना पड़ेगा, नया डलवाना पड़ेगा। इसमें ऑयल हो गया है, काफ़ी डस्ट हो गया है। तो बाकी जो डस्ट है उसको प्रेशर से, एयर प्रेशर से निकालने सुनील भाई। ये बिल्कुल एयर फिल्टर नया है बिल्कुल। इसकी कॉस्ट मेरे को क्या पड़ी है बिल में बताता हूँ मैं अभी आपको। तो गाइज़ इसकी कंडीशन इतनी ख़राब थी कि मेरे को ये नया डलवाना पड़ा। तो गाइज़ अगर आपका भी फ़िल्टर ख़राब हो जाए एयर फिल्टर, तो उसको भी आप नया डलवाएं। देखो कितना साफ़ है। अब ये हर सर्विस पे साफ़ कराना पड़ता है, अगर ज़्यादा ख़राब हो तो चेंज भी कराना पड़ता है।
तो फिल्टर इन्होंने मेरा कस दिया है। अब गाइस इसमें ऑयल चेंज होगा। ब्रेक मेरे फ्रंट ब्रेक रियर ब्रेक दोनों को सेट कर चुके हैं। ब्रेक नॉइज़ की प्रॉब्लम दूर हो चुकी है फ़िलहाल। वैसे ये बोल रहे हैं कि दोबारा प्रॉब्लम आएगी। तो गाइस यहाँ जो ऑयल डल रहा है वो है सिंथेटिक। ये 1 लीटर की कैन है जो डाल लें। 200 ml अलग से लेंगे जार में। इसमें टोटल जो ऑयल डलता है वो डलता है 1200 ml। यहाँ पे देखो 200 ml ले रहे हैं जार के अंदर। तो गाइस ये 200 ml भी इन्होंने ले लिया है। तो गाइस ऑयल भी बाइक में डल चुका है। अब उसके बाद इसकी ट्यूनिंग वगैरह करेंगे एवरेज की। उसके बाद फिर माइलेज टेस्ट करते हैं मशीन के ऊपर। तो मैं आपको माइलेज टेस्ट भी दिखाता हूँ कि माइलेज क्या निकल के आई है मशीन के ऊपर। ऑटोमेटिक माइलेज टेस्ट मशीन है इनके पास। बाइक जो है वो ऑटोमेटिक माइलेज टेस्टिंग मशीन पे आ चुकी है। तो यहाँ अभी कनेक्शन कर रहे हैं। कनेक्शन करने के बाद हम इसे बाइक को चलाएंगे जैसे रोड पे चलाते हैं। बाइक चलेगी नहीं, मशीन पे चलेगी सिर्फ, इसलिए फ़ैन लगा रखा ताकि इंजन हीट ना हो। तो गाइस क्या माइलेज आती है वो भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ, तो वीडियो देखते रहो आगे तक। सो हमारी बाइक स्टार्ट हो चुकी है। तो जो रेड कलर में जो 2 रीडिंग आ रही है, जो ऊपर वाली रीडिंग है वो स्पीड की है, नीचे वाली जो रीडिंग है वो माइलेज की है। तो गाइस यहाँ बाइक हमारी ऑन हो चुकी है, स्टार्ट हो चुकी है। तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ ये कैसे घूमता है इसका व्हील। तो गाइस ये देखिए यहाँ इसका व्हील होता है मशीन के ऊपर, और यहाँ व्हील चल चुका है। इस रोड पर हम बाइक चलाते हैं सेम वही उसी कंडीशन में चल रहा है। तो गाइस इसमें जो टेस्टिंग में जो माइलेज आएगा उसमें से आप 20% लेस कर लेना जो ऑन रोड माइलेज आपको बाइक देगी। यानी कि अगर 100 का माइलेज अगर बाइक मशीन पर दे रही है तो आपका रियल में 80 का माइलेज देगी। तो आप उस हिसाब से कैलकुलेशन कर लेना। तो बाइक यहाँ 64 की स्पीड में चल रही है। आप मशीन में देख सकते हो स्पीड 59 की आ रही है। तो यहाँ ऐसे ही चला रहे हैं जैसे हम रोड पर बाइक चलाते हैं उसी टाइम चला रहे हैं। इधर एक फ़ैन है ताकि इंजन हीट ना हो, इसलिए फ़ैन दे रखा है। तो गाइस यहाँ जो गाड़ी चला रहे हैं 60-70 की स्पीड में हम चला रहे हैं। तो दोबारा इन्होंने फिर दोबारा एक्सीलेटर देके दोबारा चलाने शुरू किए गाइस। तो अब जो माइलेज आएगा वो मैं आपको मशीन पर दिखा दूंगा। उसमें से आप 20% लेस करके जोड़ लेना कि ऑन रोड क्या माइलेज आएगा। तो गाड़ी चल रही है 50-60 की स्पीड में गाड़ी हम इसको रन कर रहे हैं मशीन के ऊपर। तो गाइस आप देखते रहो, नीचे जो 0-0 हुआ पड़ा वहाँ माइलेज आ जाएगा। टोटल जो माइलेज दे रहा है, जो माइलेज बाइक देगी वो टोटल नीचे वाले रीडिंग में आ जाएगा। जहाँ फ़िलहाल अभी जो रीडिंग 0 हो रही है वहाँ माइलेज लिखा आ जाएगा। तो गाइस आप देख रहे होंगे 50-55 हम बाइक को ड्राइव कर रहे हैं यहाँ मशीन पर। अभी इसी तरीके से ड्राइव कर रहे हैं जैसे हम रोड पर ड्राइव करते हैं इसे। तो गाइस अब काफ़ी देर होगी ड्राइव करते करते। तो यहाँ देख लीजिए 57 का माइलेज इस बाइक का निकल गया ऑन मशीन। तो गाइस 57 का माइलेज ये मशीन पे दे रही है। 20% आप इसमें से लेस कर देना। सुनील भाई ने कहा 45-50 का माइलेज आपकी बाइक देगी। तो जो रियल माइलेज होगा वो मैं आपको बता दूंगा। बाइक वॉश हो चुकी है। अब चैन का लुब्रिकेशन हो रहा है स्प्रे से। इसके लिए मैंने चार्ज दिया है। बिल में मैं आपको बताता हूँ मैंने कितना चार्ज दिया है। तो मैं आपको अब घर जाके बताता हूँ कि मेरी गाड़ी की कंडीशन क्या है और कितना मेरे को चार्ज आया है। फाइनली सर्विस हो चुकी है गाड़ी की। एक बार कंडीशन देख लो कि कितनी गंदी थी और कितनी साफ हो चुकी है। तो गाइस कंडीशन काफ़ी गाड़ी की साफ़ हो चुकी है। गाड़ी बिल्कुल न्यू हो चुकी है। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा इनके साथ, काफ़ी अच्छी सर्विस की। अब मैं आपको ज़रा बिल और दिखा देता हूँ। तो ये बिल है, टोटल मुझे चार्ज हुआ है 1466 का। अब इतना चार्ज क्यों है उसकी वजह बता देता हूँ। इंजन ऑयल जो 579 का पड़ा मेरे को। फ़िल्टर है जो पड़ता है 34 रुपये का। ट्रू स्प्रे जो मैंने स्प्रे कराया गाड़ी में वो है 300। ये MRP है। इसका जो कॉस्ट आया मेरे को 52 रुपीज़ आया है। मैंने पैड डलवाया अगला, वो पैड पड़ा मेरे को 218 रुपये का।
लेबर लगी है उसकी 51 रुपये, और जो मैंने मशीन पर टेस्टिंग कराया उसका चार्ज हुआ मेरे को 107 रुपये का। तो गाइज़ ये टोटल टैक्स वैक्स मिला के जो बिल आया मेरा 1466 है, जायज़ है मेरे हिसाब से। और आपको अगर सर्विस के लिए आना हो तो इनका नंबर ये है और इनका एड्रेस जो है ये है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और आ जाना। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा, काफ़ी अच्छी सर्विस की इन्होंने। सर्विस के लिए 10 on 10 देना चाहूँगा मैं इन लोगों को। और गाइस वीडियो पसंद हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और कुछ पूछना तो कमेंट करके पूछ लेना। तो गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग। आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू।